Hello everyone and welcome to Aisha's Kitchen। आज की रेसिपी है वाइट चिकन कोरमा। इस रेसिपी में हमने चिकन को एक बहुत ही फ्लेवरफुल वाइट ग्रेवी में बनाया है। ऐसी और इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ के लिए आयशा's किचन को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नए वीडियोस के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन भी ज़रूर दबाएं। सबसे पहले एक पैन में तकरीबन 4 चम्मच तेल गरम कर लें। तेल जब गरम हो जाए तब इसमें डालें साबुत गरम मसाला और फिर इसमें डाल दें प्याज की पेस्ट। प्याज को अच्छे तरीके से भून लीजिए और फिर इसमें डालें अदरक लहसुन का पेस्ट और हरी मिर्च का पेस्ट। मसालों को प्याज के साथ अच्छी तरीके से भून लें। अब इसमें डालें दही। ग्रेवी को 2 से 3 मिनट भून लें और फिर इसमें डालें सफ़ेद मिर्च का पाउडर। साथ ही डालें स्वाद अनुसार नमक। अब इसमें चिकन के पीसेस को डाल दें। हमने यहाँ आधा किलो चिकन लिया है। चिकन के पीसेस को मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लें। अब ग्रेवी में तकरीबन 3/4 कप पानी डाल दें और इसे अच्छे तरीके से उबलने दें। चिकन को इस तरीके से हमें तकरीबन 7 से 8 मिनट तक पकाना है। अब ग्रेवी को थोड़ा थिक बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे काजू का पेस्ट और इसे डालते ही तुरंत ही अच्छे से मिक्स कर लें।
अब इसमें डालें क्रीम और ग्रेवी को फिर थोड़ी देर उबलने दें। अब आखिर में इसमें डालें थोड़ा सा शाही खुशबू मसाला। इसकी रेसिपी के लिए आप ऊपर दिए हुए आई कार्ड पर क्लिक करके रेसिपी देख सकते हैं। ग्रेवी को फिर से 2 से 3 मिनट तक ढककर पका लें। तैयार है वाइट चिकन कोरमा। इसे आप राइस, रोटी या नान के साथ भी सर्व कर सकते हैं। रेगुलर बनने वाले चिकन के बजाय इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखें और वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।